अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप खुश होंगे, जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम आपको एक नई वीडियो की तरफ लेके चलते हैं जो आपके इल्म में इजाफा करेगी और उम्मीद करता हूँ कि आप जो काम बाइक के बारे में नहीं पता होगा वो भी मजीद आपको पता चलेंगे। तो इंशाल्लाह फिर चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। ओके, अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है? ठीक ठाक है और सब खैरियत है? और सब काम कैसा चल रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह भाईजान, आप सुनाएं। अच्छा, ये आपसे जो बाइक के बारे में थोड़ी मालूमात लेंगे और अपने दोस्तों तक पहुँचाएंगे। ये मैकेनिक है, बिलाल इनका नाम है, मोहम्मद बिलाल। और ये जो है ना, इनसे मालूम करते हैं ये कितने अरसे से काम कर रहे हैं, इन्होंने कोई डिप्लोमा वगैरह भी किया है या कि सिर्फ काम सीखा है, और जो है ना काम सीख के कितने अरसे से ये खुद कर रहे हैं। तो पूछते हैं जी बिलाल भाई, आप ये बताएं कि आपने कोई डिप्लोमा वगैरह किया बाइक के बारे में? मैंने प्रैक्टिकल किया, डिप्लोमा वगैरह नहीं किया। डिप्लोमा वगैरह नहीं किया? प्रैक्टिकल किया मैंने। तो आप कितनी देर अपने उस्ताद के साथ काम? तकरीबन 4 से 5 साल मैंने अपने उस्ताद के पास। अच्छा, आप तकरीबन 5 साल तक काम सीखते रहे हैं? अच्छा, तो फिर उसके बाद आपने 5 साल के बाद अपना शुरू कर दिया? मैंने अपना काम शुरू किया। अच्छा, तो आप यहाँ पे रहने वाले हैं लाहौर? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं लाहौर का रहशी। अच्छा अच्छा, तो लाहौर में काम सीखा आपने? मैंने लाहौर में तो बड़े अच्छे अच्छे कारीगर हैं। मैंने टाउनशिप से काम सीखा। अच्छा अच्छा, मेरे उस्ताद का नाम मोहम्मद। टाउनशिप तो बहुत बड़ी मार्केट है बाइक की। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, जरा ऊंची बोले ना, वो हमारे जो है ना दोस्तों तक आवाज नहीं पहुंच रही। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आवाज अपनी इंशाल्लाह। हाँ, तो अच्छा ये बताएं कि आप ये बाइक का क्या कर रहे थे? मैंने बाइक का फिल्टर चेंज किया, ऑयल चेंज करने लगा हूँ। पहले मैंने इसके ब्रेक शूज चेंज किए। अच्छा, ठीक है। बैठ जाए आप। आप देखते हैं ये सब काम कर रहे हैं, साथ साथ इनसे बात करते हैं और इनका काम भी देखते हैं। ऊपर आ जाए भी आप कैमरा लेके। अच्छा बिलाल भाई, ये क्या नाम है, अभी आप ऑयल चेंज करने लगे हैं? जी, मैंने ऑयल का नट नीचे से खोला। अच्छा, ये ऑयल जो है कितने किलोमीटर के बाद ये चेंज करते हैं बाइक का? 1000 किलोमीटर का होता है। 1000 किलोमीटर? 1000 किलोमीटर। अगर नई बाइक हो तो फिर भी 1000 किलोमीटर? जी, 1000 किलोमीटर के बाद यही है कि आपकी बाइक का इंजन जो है ना फिर देगा। ठीक है। अच्छा, अगर बाइक पुरानी हो जाए तो फिर क्या करेंगे? फिर अगर पुरानी हो जाए तो कोशिश करें 900 पे ले आए इसको। अच्छा, पीछे जाए अहमद भाई। अच्छा जी, तो इसका मतलब है कि अगर बाइक पुरानी हो जाए तो उसको 900 किलोमीटर पे ऑयल चेंज करें। 900 किलोमीटर पे, तो ताकि इंजन जो है हमारा वो सही रहे, महफूज रहेगा, अच्छा रहेगा। अच्छा, जल्दी काम नहीं निकालेगा इंजन। अच्छा, तो इसका मतलब ये हुआ कि और ज्यादा बाइक पुरानी होगी फिर इसको 800 पे ले आएंगे? नहीं, फिर देखना पड़ा 800 पे फिर ले आएंगे वो अपना। अच्छा, नहीं फिर इंजन ही नया कराना पड़ेगा आपके कहने में? तुम इधर बैठेंगे। अच्छा, ये मामला होगा, फिर इसका काम होगा। अच्छा अच्छा अच्छा, तो ये दोस्तों ये बता रहे हैं कि अगर इससे भी ज्यादा हालत खराब हो जाए इंजन की तो फिर इसके जो है ना रिंग पिस्टन का काम जो है ना वो करवाना पड़ेगा, तो फिर जाके ये दोबारा अपनी बेहतर हालत में बाइक आएगी। वरना ये जो है ना पेट्रोल भी ज्यादा खाएगी और पेट्रोल भी खाएगी, इंजन ऑयल भी यूज करेगी, यानी कि कम कर देगी, जलाएगी। अच्छा अच्छा, यानी कि ये कह रहे हैं कि इंजन ऑयल जो है ना वो ज्यादा जलेगा और इसके साथ साथ पेट्रोल का जो है ना हमारी लिमिट वो बढ़ जाएगी। हाँ जी, बढ़ेगी। तो इस वजह से जो है ना इंजन को फिट रखना बहुत जरूरी है। इसका इंजन ऑयल बड़ा टाइम पे जो है ना चेंज करना जरूरी है। अच्छा, ये देखो ये अच्छी तरह जो है ना इंजन ऑयल निकालने की कोशिश कर रहे हैं ताकि जो पुराना एक खराब हो जाता है ना इंजन ऑयल वो अच्छी तरह निकल जाए। फिर इसको बंद करेंगे और बंद करने के बाद फिर इसको दोबारा इंजन ऑयल डाल देंगे ताकि जो पुराना है ना वो कचरे वाला जो इंजन ऑयल है वो जरा अच्छी तरीके से निकल जाए। तो ये अगर वही भी बीच में रहेगा फिर ऊपर से फ्रेश डाल देंगे नया, तो फिर क्या होगा कि वो पुराना और नया मिक्स होकर फिर इंजन को दोबारा खराब करने की कोशिश करेंगे। तो लिहाजा जब ये इंजन ऑयल चेंज करें तो अच्छी से बाइक का हाजिरा लें ताकि इंजन ऑयल सही तरीके से निकल जाए। तो अच्छा बिलाल भाई, हमारे दोस्तों को कोई ऐसी बात बताना चाहेंगे जिससे उनका फायदा हो जब वो
ट्यूनिंग करवाएं या मैकेनिक से काम करवाएं, तो आप उसके नॉलेज में इजाफा करना चाहेंगे? देखिए, मैं यही कहना चाहूंगा, अगर बाइक रखी है तो उसके जो काम है ना टाइम से करवाएं, ऑयल चेंज करवाएं, ट्यूनिंग वगैरह करवाएं। सही। बाइक की केयर करें अच्छी तरह, ठीक है। अच्छा, इस तरह हम अपनी करते हैं, अपनी चीजों की करते हैं। सही, ठीक है, इस तरह होना चाहिए। सही हो। बाइक पे लापरवाही नहीं होनी चाहिए। बेशु जो होते हैं वो भी टाइम से करवाने चाहिए। हमने करवाने तो है, अल्लाह ना करे कोई मसला बन जाए, बिल्कुल हिट हो जाए किसी के साथ, हाँ जी, तो फिर भी करवाने हैं हमने। हाँ जी, तो नुकसान अपना भी होगा, बाइक का भी नुकसान होगा। अल्लाह ना करे जानी नुकसान हो जाए। फिर कोशिश ये करें कि जो काम हो ना, बाइक का हो, किसी चीज का हो, वो करवाना चाहिए। तो दोस्तों, आपने सुना है कि बाइक का जो भी काम, जैसे ब्रेकें वगैरह हैं, इनको सही रखना चाहिए, इशारे वगैरह अपने जो इनको जो है ना मेंटेन रखना चाहिए। अक्सर जब रोड पे निकलते हैं तो हमने अगर राइट में जाना है तो हम इशारा नहीं लगाएंगे, पीछे वाला आगे आके कर देगा, तो मिस्टेक की वजह से, क्योंकि हमने इशारा नहीं लगाया होगा, इशारा टूटा होगा तो लगाएंगे कैसे। तो इस वजह से अपनी जो है ना बाइक की मेंटेनेंस का ख्याल रखें, तो इससे जो है ना फायदा होगा कि जानी और माली दोनों जो है ना उसमें बचत रहेगी। तो दोस्तों, ये जो है ना मजीद इसके बारे में ये कहते हैं कि जब ये इस तरह का मौसम है तो इसमें आपको जो है ना बाइक की मेंटेनेंस पूरी रखनी चाहिए, ठीक है। तो अब जो है ना मजीद इनसे जो है ना पूछते हैं। ये इंजन ऑयल इन्होंने बताया अभी कि 1000 किलोमीटर के ऊपर चेंज करना चाहिए। तो अभी जो है ना इनके पास काफी कस्टमर आ रहे हैं माशाल्लाह से, तो काफी ये अच्छा काम करते हैं, और जारी बात है काम अच्छा करेंगे तो इनके पास कस्टमर वगैरह आएंगे। तो बिलाल भाई, ये बताएं कि ट्यूनिंग कितनी देर के बाद गाड़ी की ये करते हैं? तकरीबन 2000 किलोमीटर बाद 1000 पे ऑयल चेंज करें, दूसरा वैसे ऑयल कर लें। अच्छा, एक पे ट्यूनिंग करके ना साथ में सारा काम हो जाए, नेक्स्ट तो सिर्फ ऑयल चेंज हो जाए, उसके बाद ऑयल फिल्टर ट्यूनिंग हो जाए। सही हो गया। बाइक दोस्तों, ये अभी आपको जो है ना बिलाल भाई ने कहा कि ये 2000 किलोमीटर पे आपने जो है ना ट्यूनिंग करनी है, और ट्यूनिंग के साथ साथ ये फिल्टर चेंज होगा और इंजन ऑयल चेंज होगा, ठीक है, और चैन वगैरह सारी ये मेंटेनेंस इसमें ट्यूनिंग में आ जाती है। तो इसलिए जो है ना इसकी आप बाइक का जो है ना मेंटेनेंस का पूरा ख्याल रखें, ताकि आपकी और अपने अजीजों की हिफाजत है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन के बटन को भी दबा लें, और उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे न्यूज भी देंगे मजीद अच्छी वीडियो के लिए, और आपके नॉलेज में इजाफे के लिए और अच्छी नई वीडियो लेके आएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।